करो, कैसे करते हैं? फूकनी क्या होती है? फूकनी हाँ, आग लगाने के लिए। आग लगाने के लिए? कैसे? आग कैसे लगाते हैं? हैं? आग कैसे लगाते हैं? फूकनी मार ऐसे हवा आती है, फिर आग जल जाती है। वो जो बच के रहना, ढेर सारी लग जाती है आग फिर। अब मेरी बारी, मुझे दो फूकनी।